सभी का स्वागत है अदिति's किचन में। तो आज हम लेके आए हैं कुछ ऐसी टिप्स। मौसम में बदलाव या किसी इन्फेक्शन के कारण ज़्यादातर लोगों को खांसी आने लगती है। खांसी ज़्यादा बढ़ने पर डॉक्टर के पास भी जाया जाता है। अगर आपको खांसी आ रही है तो 7 अचूक घरेलू नुस्खे दादी नानी के हैं, जिन्हें आजमाएं। नंबर 1, अदरक। अदरक के टुकड़े को चबाने से सूखी खांसी में राहत मिलती है। आप अदरक के रस को शहद के साथ मिलाकर भी पी सकते हैं। अदरक और शहद दोनों में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाते हैं और गले के दर्द और सूजन से भी राहत दिलाते हैं। नंबर 2, लहसुन। लहसुन में कई औषधीय गुण होते हैं। खांसी में आराम पाने के लिए लहसुन की कच्ची कली को गर्म दूध और हल्दी के साथ मिलाकर पीना फ़ायदेमंद होता है। नंबर 3, मुलेठी। मुलेठी को उबालकर उसका काढ़ा बनाएं और पिए। इससे खांसी में आराम मिलता है। नंबर 4, नींबू और शहद। सूखी खांसी में बलगम की कमी आ जाती है, इसलिए नींबू और शहद को मिलाकर पीने से गले में राहत मिलती है। शहद को गर्म चाय या नींबू पानी में डालकर भी पिया जा सकता है। नंबर 5, गुनगुना पानी। गुनगुना पानी पीने से शरीर हाइड्रेट रहता है और सांस की नली और रेस्पिरेटरी सिस्टम को आराम मिलता है। नंबर 6, नमक के पानी से गरारे। नमक के गुनगुने पानी से गरारे करने से गले में दर्द और खराश से राहत मिलती है। नंबर 7, पुदीना की पत्तियाँ। पुदीना की पत्तियाँ गले की मसल्स और नसों को रिलैक्स करके खांसी से आराम दिलाती हैं। कैसे लगे दादी नानी के घरेलू नुस्खे? इन्हें आजमाएं और देखें फ़र्क। तो ऐसे ही जुड़े रहें अदिति's किचन 92 के साथ। ऐसे ही वीडियो आपके साथ शेयर करते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और साथ में बेल आइकन प्रेस करें, ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।